हेलो, मस्ती टेल्स टीवी में आपका स्वागत है। आज हम सीखेंगे एनिमल साउंड्स। ये है पिग और ये कहता है। ये है शीप और ये कहती है। ये है काऊ और ये कहती है। ये है हॉर्स और ये कहता है। ये है कैट और ये कहती है। ये है डोंकी और ये कहता है। ये है रूस्टर और ये कहता है। ये है डॉग और ये कहता है। ये है डक और ये कहती है। देखने के लिए धन्यवाद। फिर मिलेंगे।